अस्सलामुअलैकुम। ये भाई हमारे पास 500 लेके आए हैं। इनका कहना है कि मैंने ऑयल चेंज करवाया है तो उसके बाद इंजन में से आवाज़ आने लगी है, जैसे ट्रैक्टर में से आवाज़ आती है स्टार्ट करने पे। तो ये ज़रा सुने। और ये गाड़ी मिसिंग भी करने लगी है और ऑयल चेंज करने के बाद ये मसला शुरू हुआ। ये टोयोटा पासो है, तो अभी इसे डायग्नोज कर रहे हैं कि किस चीज़ की वजह से ये मसला आया है। क्योंकि ये 1030 पहले यूज़ कर रहे थे तो इन्होंने अभी 2050 डाल दिया है, तो उसके बाद इनका कहना है कि ये आवाज़ शुरू हो गई है। तो अभी डायग्नोज करते हैं कि क्या चीज़ में मसला आया, किस वजह से ये आवाज़ आना शुरू हो गई।